हमारी कंस्ट्रक्शन सीरीज़ का डे 11। इस सीरीज़ में आपको फाउंडेशन से लेकर फिनिशिंग तक हर चीज़ की डिटेल्स देंगे। जैसा कि कल की वीडियो में हम आपको दिखा चुके थे, हमारे डीपीसी का काम के साथ ऊपर वाटर प्रूफिंग का भी काम हो गया था। उसके साथ ही अगर मैं आज की वीडियो में दिखाऊँ तो हमारे यहाँ पे ऊपर चिनाइयों का काम शुरू हो गया, मतलब घर की दीवारों का काम शुरू हो गया। और आज एक दिन के अंदर हमारे यहाँ पे 4 फुट की दीवारें जो है ना वो खड़ी हो गई हैं। अगर मैं मसाले की बात करूँ, जो हमारा मसाला यूज़ हो रहा है वो 4:1 का हो रहा है, मतलब 4 उसमें कढ़ाइयाँ रेत की और 1 कढ़ाई सीमेंट की। मसाले की इस रेशो को जो है ना वो बेस्ट रेशो कहा जाता है, बेस्ट मसाला कहा जाता है। इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे पेज को फॉलो करें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।